तो गाइस ये जो कंप्लीट पीसी बिल्ड एक 2,25,000 रुपीज का एक मॉन्स्टर पीसी बिल्ड है। तो अनस सर इसमें हम लोगों ने क्या क्या अभी कंपोनेंट्स यूज किए? इसमें हमने कदम भाई यूज करा है इंटेल का 13 जनरेशन का 13700K सीपीयू। इसकी कॉस्ट रहने वाली 37,900 पेयर्ड विद कॉर्सर की 16x2 किट आएगी 6000 मेगाहर्ट्ज में। इसकी कॉस्ट रहने वाली 11,500। एसएसडी हमने यूज करी है XPG की Gen 4 1TB। इसकी कॉस्ट रहने वाली 6200। मदरबोर्ड इसमें हम यूज कर रहे हैं Z79 का Aorus मास्टर, सबसे सुपीरियर मदरबोर्ड, 55,000 कॉस्ट करेगा। ग्राफिक कार्ड इसमें आप देख रहे हैं हमने यूज करा है 4070 Ti का Aorus मास्टर, 4 ईयर वारंटी के साथ आता है, 87,500 कॉस्ट करेगा। लिक्विड कूलर हमारा इसमें कूलर मास्टर का 360 हमने यूज करा है 9,200 में। पावर सप्लाई इसमें हमने यूज करी है कॉर्सर की RM सीरीज जो 10 ईयर वारंटी में आती है 9,200 में। और कैबिनेट इसमें हमने यूज करी है कूलर मास्टर की TD500 मेश व्हाइट कलर में 3 फैन के साथ आती है 8,400। ओके, तो टोटल पीसी बिल्ड सर क्या कॉस्ट में जा रहा है? टोटल ये पूरा बिल्ड कॉस्ट कर रहा है 2,25,000। तो गाइस अगर कोई कंप्लीट पीसी बिल्ड बाय करना रहेगा तो आप आयना सा कंप्यूटर स्टोर को जरूर कांटेक्ट कर सकते हो।